अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप ये प्रिंटर की आवाज़ सुने। एक 121 का एरर भी दे रही है और एक दफ़ा फिर आप सुने। इसके चार्ज रूलर का आपने देखना है। जहाँ पे ये मेरा हाथ है यहाँ पे गरारी है। इस गरारी के जो दांत हैं वो तो नहीं ख़राब हो गए, या इसी के सामने आप ड्रम जो लगा हुआ है आप उसके भी दांत देख लें। अगर गरारी इसकी मारी हुई है तो इस वजह से ये प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज़ अगर इसकी गरारी ठीक है तो आपने फिर इस मशीन के साथ करना क्या है, आगे वीडियो देखें और इसकी उसी तरह क्लीनिंग करें। अब ये मैंने चार्जर को बाहर निकाला है और अभी देखिए इसकी आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही जिस तरह पहले आ रही थी। ये दोबारा से एक दफ़ा, तो ये बिल्कुल स्मूथ है आवाज़ इसकी। तो प्रॉब्लम इसी जगह पर है। तो कैसे सॉल्व करना है, आपने ओपन कर लेना है इसके चार्जर को जिस जगह गरारी लगी हुई है, और गरारी को फिर आपने उतार के और इसको फिर इस तरह क्लीन कर लेना है। रिको SPF 301 ये जो प्रिंटर है, इसमें किसी किस्म की प्रॉब्लम हो तो आप मेरी प्लेलिस्ट चेक कर लें। काफ़ी सारी वीडियोस मैंने अपनी प्लेलिस्ट में रखी हुई हैं रिलेटेड टू SPF 301, तो आपके इशू वहाँ से सॉल्व हो जाएंगे। बाकी इस वीडियो में अगर आपने कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा जितना मेरा नॉलेज है मैं आपको उसकी इंफॉर्मेशन दे सकूं। चार्जर हमने साफ़ करके लगा दिया। अभी आपको फ़र्क पता चल जाएगा कि आया पहले जो आवाज़ आ रही थी अभी आ रही है या नहीं आ रही। तो आवाज़ इसकी बिल्कुल स्मूथ हो गई है। वो जिस तरह से पहले आवाज़ स्टार्ट में आपने सुनी थी, अब उस तरह की ऐसी कोई आवाज़ नहीं आ रही। तो ये वीडियो बनाने का असल मकसद यही था कि जो ये आवाज़ आ रही थी मशीन के अंदर, इसको कैसे ख़त्म करना है और ये क्यों आ रही थी। तो उम्मीद है कि आपका भी ये प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व हो जाएगा। बाकी इसमें जो एरर दे रही है 121 का, वो अभी इसको हम स्विच ऑफ करके फिर ऑन करके चेक करते हैं आया वो एरर आ रहा है। बाज़ दफ़ा ख़ुद ही ख़त्म हो जाता है, और अगर ख़त्म नहीं होता 121 एरर तो उसको आपने कैसे ख़त्म करना है वो मैं वीडियो के एंड पर, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट चेक कर लें, आपको वहाँ से रहनुमाई मिल जाएगी।
और आपकी मशीन इंशाल्लाह 100% वर्किंग में आ जाएगी। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।